हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे? उम्मीद अच्छे होंगे। ये देखिए कैसे आ गए बंदर, मंदिर में बैठे हैं। और ये कुत्ते नीचे पीछे पड़े हैं बंदरों के। ये देखिए बंदर लड़ रहे हैं आपस में। ये कुत्ता आने ही नहीं दे रहा बंदरों को नीचे। बंदर और कुत्तों की लड़ाई हो रही है। देखिए बंदर आ गया, उसको चैलेंज करना कुत्ते को। ये देखिए बंदर भी कम नहीं है। काला वाला कुत्ता तो पीछे पड़ा है बंदरों के। और बंदर चढ़ गया डर के मारे। कुत्ते नीचे देखते रहे। आ जाओ, ये लो लो चंपा के लिए। इधर देखो, अरे देखो ये लो रोटी है, ये खा लो। लो आओ आओ आओ।
मंदिर का प्रसाद खाए पड़ी है। एक बार देख के चली गई। अब आ रही है धीरे धीरे। मिल गई रोटी, खाने लगे। बच्चा तो नहीं है, जल्दी ले जा, नहीं आ जाएगा कल वो। फिर चली गई डर के मारे, कुत्तों के डर के मारे। आओ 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 आओ। ये पानी प्यासा है तो पानी पीने आया है। पी लो पी लो पी लो, अच्छे से पी लो। पी चुका तो जा रहा है। चंपा के लिए रोटी खाने आएगी धीरे धीरे। ये रोटी डाल दी इन लोग के लिए खाने के लिए, ये रखे हैं। अभी आएगी धीरे धीरे चंपा के लिए रोटी खाने। आओ चंपा के लिए रोटी खा लो। अपने बच्चे को लेके आ रही है। पेड़ से उतर चुकी है, दूसरे बंदरों के डर के मारे नहीं आ रही है। आ जाओ खा लो, आओ आओ रोटी खा लो, आओ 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 चंपा कली आओ। तुम्हारा बच्चा तो बहुत अच्छा लग रहा है, छोटा सा। चंपा उतर आई, चंपा कली आ रही है रोटी खाने। ये देखिए आ गई, बीनी जी जल्दी जल्दी रोटी और चली जाएगी। ये आ रहा है उसका बच्चा, उतर रहा है इतना छोटा सा। अभी से सीख गया उतरना चढ़ना। ये देखिए आ गया।
कितना छोटा बच्चा है। आओ आओ चंपा कली आओ, डर के मारे चले जा रहे हैं। हाँ ये रोटी भी खा लो। बहुत देर में बोली हो, आ जाओ आ जाओ।